हज मान लो तो हज फर्ज़ है मान लो तो जगत लेकिन ईमान की बात का कहना सुनना ईमान वाले के लिए हर घड़ी हर सेकंड ज़रूरी है ईमान वो चीज़ है कि आदमी बगैर ईमान के अल्लाह तबारक वाली को बग़ैर ईमान के अल्लाह के नबी अलैहि वसल्लम को पहचान नहीं सकता ईमान वो चीज़ है अल्लाह ने वो चीज़ मेरे और आपको दी दी अल्लाह ने मुझे और आपको इतनी बड़ी दौलत से नवाजा है कि हम अगर ईमान नहीं होता तो अल्लाह को अल्लाह के नबी को नहीं पहचान सकते ईमान वो चीज़ है बग़ैर ईमान वाला अस्पताल बना दे ट्यूबवेल लगवा दे गांव में बोर करवा दे उसको दुनिया में उसका अजर मिल जाएगा आखिरत में उसका कोई हिस्सा नहीं आखिरत में बग़ैर ईमान वाला दुनिया से बग़ैर ईमान के चला गया वो दुनिया में अच्छे काम किए थे बड़े बड़े अस्पताल बना दिए सभी लोगों के लिए बड़े बड़े ट्यूबवेल लगा दिए पानी के लिए बोर करवा दिए पानी के लिए अच्छे धर्मशाला बना दी थी रहने के स्तर बना दिए लेकिन उसको उसका दुनिया में अजर मिल जाएगा आखिरत तो में उसका कोई हिस्सा नहीं एक ईमान वाला रास्ते में कोई तकलीफ देने वाली चीज़ को हटा देगा साइड में उसको दुनिया में भी उसका अजर मिलेगा आखिरत में भी उसको उसका अजर मिलेगा अगर ईमान के साथ गया ईमान को बचा ले के लेके गया अल्लाह के लिए किया होगा तो आखिरत में भी उसको एक रास्ते से कोई तकलीफ देने वाली चीज़ का साइड में कर दिया ईमान वाले को तो उसका भी अजर मिलेगा है एक छोटी सी नेगी कर उसका भी उसको कयामत के दिन आखिरत के दिन बड़ा के अल्ला तबाड़ा अजर देगा और बड़ा देगा अच्छे से देगा दुनिया की बैंक में ख़त्म हो जाएगा लूट जाएगा चले जाएगा लेकिन आखिर रेत की बैंक में जमा हो जाएगा ईमान वो चीज़ है ईमान ईमान वाले के लिए ईमान का मुझागर बहुत ज़रूरी है कि आज इंसान को हर चीज़ की कीमत पता है लेकिन मैं कितना कीमती हूँ वह भूल गया वो ऐसा भूला ऐसा भूला कि हर तरह से परेशानी आ गई उसकी भूलने की नवुसत से क्या हम अपनी कीमत को भूल गए हर चीज़ की कीमत मालूम है उसको एक छोटी सी सिलाई की कीमत मालूम है एक दो रुपए एक दो टका की चीज़ आती है उसकी चीज़ की कीमत पता है लेकिन ईमान इतना बड़ा कि जिसको राय के दाने के ऊपर बचा के लेके जाने को तो अल्लाह तबारक इस दुनिया से दस गुना बड़ी जन्नत अता फ़रमाएगा সল্লাহাম মাহমুদ সাল্লাহ রসুল করিম রেহমান বলতেছেন যে আল্লাহ তালা আমাদেরকে ইমান দান করেছেন এই জন্য আদায় করে আলহামদুলিল্লাহ ইমান বহুত দামি দৌলত বলতে শরীর যেমন সুস্থ থাকলে রোজা রাখতে হয় সম্পদ থাকলে জাকাত দিতে হয় তো ইমান থাকলে আল্লাহর পরিচয় পাওয়া যায় ইমান যার কাছে নাই তার কাছে আল্লাহর পরিচয় নাই আর যার কাছে আল্লাহর পরিচয় নাই তার কোনো আমলেরও দাম নেই দুনিয়াতে অনেক দাতা আছে অনেক বিধর্মীরা দান করে তারা এরকম টিউবওয়েল বানা তৈরি করে টিউবওয়েল পুঁতে দেয় হাসপাতাল তৈরি করে দেয় চিকিৎসার ব্যবস্থা করে এরকম খাল খনন করে দেয় ব্রিজ তৈরি করে দেয় কিন্তু কোনো নেকি নাই কোনো সব নাই কোনো প্রতিদান আখেরাতে পাবে না দুনিয়াতে তারা এটার বিনিময় পাবে পাক দুনিয়াতে তার কোনো উন্নতি বা ভালো কিছু দিয়েও এটা শোধ করে দিবে। কিন্তু আখেরাতে তার কোনো প্রকার প্রতিদান পাবে না আর ইমান থাকার কারণে যাররা ইমান যার আছে আল্লাহর পরিচয় তার কাছে আছে আরে ইমানের কারণে সে কমপক্ষে দশ দুনিয়া পরিমাণ জান্নাতের মালিক হয়ে যাবে আরে ইমান বাড়বে এরকম ইমানই মোজা মাধ্যমে ইমান বাড়বে এরকম ইমানই হালকার মাধ্যমে এজন্য ইমানই মোজা করা ইমানই মজলিস তৈরি করা এটা বহুতই জরুরি ইমানদারদের জন্য অজাকির ফাইননা জিক্রত ফল মৌমিন ইমানের মোজা করার দ্বারা মুমিনের ফায়দা হয় ईमान बढ़ते থাকি ऐজন্য ईमानदार আল্লাহর কাছে বহুত দামি কিয়ামত ততদিন কায়েব হবে না যত দিন একজন ईमानदार জমিনে আদনা ईमानदार থাকবে তো আল্লাহ পাক এই কায়নাত কে ঠিক রাখবেন কিয়ামত হবে না আল্লাহ পাক সেই ঈমান আমাদেরকে দান করেছিলেন শুকরা যায় কোরা আলহামদুলিল্লাহ अल्हम्दुलिल्लाह भाइयों दोस्तों बुजुर्गों ईमान का मुजागड़ा ईमान वाले को इतना नफा देगा ना कि हर घड़ी इसको पता चलेगा कि मैं का हूं मैं कौन सी चीज हूं अल्लाह ने मुझे क्या नवाजा है हैं ईमान का मुजागरा नहीं होगा ना तो कल ही एक बात आई सामने कुछ आपस में मुसलमान लड़ रहे थे तो एक मुसलमान भाई यूं कहता है कि ये इस्लाम दो मुसलमान भाई आपस में लड़ रहे थे और तीसरा मुसलमान जो खड़ा था वो जो देख रहा था उनके लड़ाई को झगड़े को तो वो यू कह रहा है कि ये इस्लाम इस्लाम खराब नहीं है अरे भाई वो झगड़ रहे इंसान ख़राब बोल सकता है वो लेकिन इस्लाम ख़राब नहीं बोल सकता हमारे वहाँ गैरवी ऐसा नहीं बोलता हमारे वहाँ जो तो हिंदू है गैर भी है वो भी ऐसा तो नहीं बोलेंगे बोले ऐसे लोग है वो ऐसा बोलेंगे ऐसे लोग है इस्लाम खराब ऐसा नहीं बोलेंगे ये ईमान की कमी है ये ईमान की कमी है कि भाई दो पंथी लड़ रहे हैं दो पंथी दो पक्ष वाले लड़ रहे हैं दोनों मुसलमान हैं तो तीसरा मुसलमान यूँ बोलता कि ये इस्लाम है अरे इस्लाम की लड़ाई नहीं आई ये है ये तो क्या है वो अल्लाह ही जानता है ना उसका कोई तस्करा भी नहीं करना ये मिंबर पे हमको इसलिए नहीं बिठाया जाता ये मिंबर पे तो सारे ईमान का मुजागरा होगा ईमान का उजागरा ईमान वाले को नफा देगा मेहमान बोलते सुन थे दूजन मुसलमान ए रम भावे झगड़ा होते थे तो तृतीय व्यक्ति एक कथा बोले जे इस्लाम ए रकम आसले तो उचित ए रकम ना एटा तो इस्लामर दोष ना वोट व्यक्तिर दोष मुसलमान दोष অথচ বিধর্মীরা যদি আপোষের মধ্যে ঝগড়া হয় তো তারা তাদের ধর্মকে দোষ দেয় না তারা বলে এটা তার ব্যক্তি সমস্যা ওই ব্যক্তির অসুবিধা ধর্মকে তারা নেড়ে কথা বলে না কিন্তু আজকে দেখেন মুসলমানের এই যে আমাদের তবলিকের কারণে অনেকে বলে তবলিক এরকম আসলে তো তবলিকের দোষ না এটা এটা হলো ব্যক্তির সমস্যা কোনো ব্যক্তির সমস্যাকে উনি বলছেন যে মেম্বারে আমাদের এগুলি বলা উদ্দেশ্য না তারপরে এটা বোঝানোর জন্য বললাম যে কোনো আমলের কারণে মুসলমানের কোনো বদামলের কারণে কোনো তবলিগালার বদামলের কারণে তবলিক দোষী হবে না ইসলাম দোষী হবে না ইসলাম তার জায়গায় ঠিক আছে তাবলিক তার জায়গায় ঠিক আছে কোনো ব্যক্তির অসুবিধা হতে পারে এটার নাম হলো ইসলাম ওর ভাইও দোস্ত বুজুগ খালি আল্লাহ পেচান লেনা ইমান অধুর আয় কলমা অধুর আয় আদি আল্লাহ কা হুকুম আদা করে আল্লাহ বড়াই বোলে और मोहम्मद अलैहि वसल्लम का तरीक़े को ना अपनाए तो उसका ईमान भी नाक़ अधूरा कामिल ईमान नहीं उसका ईमान ही नहीं बल्कि कामिल ईमान तो क्या है बल्कि ईमान ही नहीं कि जिसने नबी को ना माने अल्लाह का हुक्म अदा करे हैं कि भाई कुर्बानी करी अल्लाह का हुक्म अदा किया लेकिन यहाँ से नहीं किया पेट के ज़रिए से किया तो वो जानवर हराम वो जानवर हराम से पूछ लेना आप ও জানোয়ার আরাম হোক কিউ আল্লাহ তা হুকুম তো অদা হুয়া নবিকা তারিকা দানি হওয়া লাল্লা তারিকা কি জরুরি এজন্য মেহেমান বলতেছেন যে ইমানের যে কালিমা লাই লা হ ইল্লাল্লাহ মহাম্মাদুর রসুল দুটি অংশ যে আল্লাহ ছাড়া কোনো মহাবুদ নাই মহম্মদ শেসন আল্লাহ রসুল আল্লাহবকের হুকুম মানব কিন্তু নবীদের তরিকায় যদি নবীর তরিকায় না হয় তাহলে সেই ইমান পূর্ণ হবে না অর্ধেক ইমান হবে যেমন একটা জানোয়ার খাওয়া হালাল মনে করেন একটা গরু বা ছাগল সেইটাকে জবাই করে খাওয়া এটা রসুলের তরিকা এখন যদি আল্লাহর হুকুম আছে খাওয়ার কিন্তু রসুলের তরিকায় জবাই না করে পেটে এরকম গুটা মেরে হত্যা করে ফেললো সেই জানোয়ার যেমন খাওয়া জায়জ নাই নবীর তরিকা না থাকার কারণে আল্লাহর হুকুম ছিল খাওয়া কিন্তু তরিকা না থাকলে হারাম হয়ে গেছে তো যেই ইমানের মধ্যে আল্লাহর হুকুম থাকবে নবীর তরিকা থাকবে না সেই ইমানও পরিপূর্ণ ইমান না অর্ধ ইমান এই জন্য পরিপূর্ণ ইমান আনতে হলে अल्लाह के नबीजीर नुरानी तरीका मानते होली से पूर्ण आदमी बग़ैर नमाज के इबादत के हक़ को अदा नहीं कर सकता ईमान ईमान है और आदमी बग़ैर नमाज के पूरी रात भर इबादत करे तस्बी हाथ पढ़े नमाज़ ना पढ़े फ़र्त नमाज को छोड़ के आदमी इबादत के हक़ को अदा नहीं कर सकता जितनी भी नमाज पढ़ ले नमाज ऐसी दौलत है न फरत नमाज कि जिसको उठाने से ज़मीन और आसमान आजीज़ हो गए अल्लाह का हुक्म इतनी बड़ी चीज़ है हैं आदमी फ़रेद नमाज छोड़ के निफिले रात रात भर पड़े बग़ैर नमाज के आदमी इबादत के हक़ को अदा नहीं कर सकता बोलते संजय ईमान पर सब तक बड़ो इबादत अल्लाह फ़ीर नमाज़ फरोज़ नमाज़ फरोज़ नमाज, नमाज।, नमाज बंदा अल्लाहर हक आदय करते पड़े ना अल्लाह पाके गुलाम हक़ पूर्ण हब मतलब फ़रोज़ नमाजारा शरारत एक जो नमाज़ पढ़ लो नफोल কিন্তু ফরজ নামাজ পড়ে না সে আল্লাহ পাকের গুলামীর হক আদায় করে নাই এই জন্য ইমানের পরে আল্লাহ পাকের গুলামীর সর্বোচ্চ গুলামী প্রদর্শন হল ফরজ নামাজ এই ফরোজ নামাজ ছাড়া ইবাদতের হক আল্লাহ পাকের হক কখনো আদায় হবে না ওর ভাই দোস্ত বুজুগো নমাজকে লিম কাজ জরুরি ইলম জরুরি ইলম আদমি কো জনত রাস্তে পে ইলম নেই ইা তো আদমি জহনমকে রাস্তে পে ভটক যায়গা बगैर इल्म के आदमी जन्नत तक नहीं पहुंच सकता जी आदमी बगैर इल्म के जन्नत को नहीं पहुंच सकता इलम वो चीज़ है कि तालिब इलम की बड़ी फजीलत आई है और इलम से मुराद कौन सा इल्म आखिरत का इलम आखिरत का इलम इल्म से मुराद वो इल्म इसको नफा देगा जो इसको अल्लाह तक पहुंचा देवे जन्नत तक पहुंचा देवे পরে এলেম বহুত জরুরি এলেম মানুষকে জান্নাতের রাস্তায় পৌঁছায় দেয় এলেম ছাড়া মানুষ জাহান নামা রাস্তায় চলে যাবে এলেম ওই আসমানি এলেম ওহির এলেম যে এলেম মানুষকে জান্নাত পর্যন্ত পৌঁছায় দেয় এলেম দুই প্রকার এক হলো আখিরাতের এলেম যেটা মানুষকে জান্নাতের রাস্তা দেখাবে নাজাতের রাস্তা দেখাবে কামিয়াবি রাস্তা দেখাবে আর এই এলেম অর্জন করা আমাদের বহুতই জরুরি এই এলেম अर्जन होले ही अम्रा हुकुम के अल्लाह तरिका के या तो रसूले जज्बा तैरिवे जदि यहीलेम ना थालाहार हुकुमु और नबीर तरिका मानार पद्धति जाना एलेम ना था के ताहले अल्लाह के अल्ला तो ध्यान अल्ला को पैदा नहीं कर सकता आज पूरी दुनिया में गुना हो रहा है ना ये जिकर की कमी के वजह से हो रहा है जिकर की कमी की वजह से हो रहा है एक छोटा सा बच्चा होगा ना सामने खड़ा होगा ना तो आदमी गुना करने से सोचेगा छोटा सा बच्चा होगा इतना बड़ा अल्लाह जिसने पूरी दुनिया को बनाया उसका ध्यान नहीं एक छोटे से बच्चे का ध्यान होता है आदमी गुना नहीं करता है एक कमरे में होगा कोई गुना कर रहा होगा छोटा बच्चा खड़ा होगा ना ये उसको भगा देगा छोटे बच्चे का डर है लेकिन इतने बड़े अल्लाह का ध्यान मौजूद नहीं आए इसकी वजह क्या है इसकी वजह यही है कि हमारे से अल्लाह का जिक्र छूटा अल्लाह का जिक्र छूटा तो अल्लाह का ध्यान निकला आज पूरी दुनिया में जो गुना हो रहा है ना वो इसी की बुनियाद पर हो रहा है कि हमें जिक्र नहीं करा अल्लाह का कलाम पाक की तिलावत नहीं करी कलाम पाक की तिलावत हम कब करते हैं जब कोई ऊपर जाता है तो कुरान शरीफ नीचे आता है पार्टी पे से जब कोई ऊपर जाएगा तो कुरान शरीफ नीचे आएगा আল্লাহ করা আল্লাহ কি আল্লাহ এই জন্য বলতেছেন যে এরকম ভাবে আর একটা সিফাত হলো জিকিরের সিফাত অন্তরে রাখা আল্লাহর ধ্যান অন্তরে যদি কেউ আল্লাহর পাখির ধ্যান সাথে রাখে তো পুরা দুনিয়াতে যত অন্যায় আর ঘুনা হইতেছে এটা একমাত্র আল্লাহর ধ্যান অন্তরে না থাকার কারণে ছোটো বাচ্চা থাকলে মানুষ গুণা করতে ভয় পায় তো ছোটো বাচ্চাকে ভয় করছে কিন্তু কি কত বড় সত্তা রব্বুল আলামিন তার ভয় না থাকার কারণে দেদার সে গুণা হয় মানুষ দেদার সে গুণা ও নাফারমানি করতেছে তো ছোটো বাচ্চার যতটুকু ভয় অন্তরে এতটুকু ভয় আমরা আল্লাহর রাখতে পারি নাই এই জন্য আল্লাহর স্মরণ আর জিকির নাই এজন্য গুণা হইতেছে এজন্য জন্য পাকের ধ্যান আর স্মরণ যদি আমার আজমত আল্লাহর অন্তরে থাকে আমার তাহলে তার দ্বারা কখনও গুণা হবে না আর সবথেকে বেশি ধ্যান হবে কোরআন তেলাওতের মাধ্যমে जिकीर माध्यम है लाई ला सुबहानल्लामदिल्ला अकबर एगोरी सब अल्ला ध्यान पैदा करे अल्लाह शरुण पैदा कर एक माध्यम और भाई दोस्तों बुजुर्ग को इसको बचाना भी बहुत ज़रूरी है इसको बचाना भी बहुत जरूरी है अब बचाएंगे कैसे इसको बचाना किसी कि किसी के हक को दबाना नहीं किसी को गाली नहीं देनी आपस में सलाम का रिवाज डालना है है इकराम वाली सिफत हमारी ज़िंदगी में लानी है वरना क्या होगा खूब नेकी करी खूब नमाजें पढ़ी लेकिन माँ बाप के हक़ को अदा नहीं किया भाई के हक़ को अदा नहीं किया पड़ोसी को सताया है मोहल्ले में सलाम का रिवाज भी ना था है आपस में मुसलमान को सलाम नहीं किया तो कल क्या होगा किसी का हक को अदा नहीं किया होगा तो उसको नेकी देनी पड़ेगी है खूब नेकी लेके जाएगा यहाँ से ज़मीन से ले लेकर आसमान तक नेकी लेके जाएगा लेकिन जब वहाँ जा पता चलेगा कि सब नेकी ख़त्म हो गई क्यों कह खत्म हो गई कि भाई किसी का हक को दबा दिया किसी को गाली दे दी थी हैं इकराम वाली सिफत भी बहुत ज़रूरी है कि मुसल मुसलमान इकराम वाला बनता है इकराम करने वाले बने हम इकराम से क्या होगा नेकियों की हिफाजत होगी नयकियाँ बचेगी हैं नयकियाँ बचेगी तो मेहमान बोलते दोस्त पर हमारा जो आमल गुली कर्सी ये आमल गुली बचाना ज़रूरी अखलाक के माध्यम है बचाओ প্রত্যেকের হক আদায় করব প্রতিবেশীর হক পিতামাতার হক ভাই হক পরিবারের হক ফ্যামিলির হক মহল্লার হক প্রত্যেকের হক আদায় করা প্রত্যেকের সাথে আখলাকের সাথে আসা তাহলে আমাদের এই ইবাদতগুলি হেফাজত হবে নাহলে কেমন দিন জমিন থেকে আসমান পর্যন্ত নেকি নিয়ে যাবে আল্লাহ রসুল বলতে সে সব গরিবকে তো সাহাবা বলতে গরিব যার মাল নাই বলছে না না গরিব ব্যক্তি অনেক নেকির পাহাড় নিয়ে যাবে কিন্তু কাউকে গালি দিয়েছে কাউকে মার দিয়েছে কাউকে জুলুম করেছে কারো হক নষ্ট করেছে তো সব দিতে দিতে সব ফুরায় যাবে লাস্টে সবার গুনা নিয়ে সে গুণার বোঝা নিয়ে জাহান নামে যাবে তো তাই জন্য বাসানো আখলাকের মাধ্যমে এটা বহুতই জরুরি এটা হলে ক্রাম মুসলিম বলা হয়ে থাকে বাঁচানেকে বাদ কবুল করবানা দেয় সি বাত কেসি আখির মা পেলে জলি দিয়ে আদমি খুব নেকি করে हैं माँ बाप की खिदमत करे लेकिन उसमें नीयत को अपनी सही ना करे अपनी नीयत सही ना करे, माँ बाप की खिदमत इसलिए करे कि भाई जायदाद में मेरा हिस्सा लग जावे पड़ोसी की खिदमत इसके लिए करे कि वो मुझे वाहवा करे मेरा शुक्रिया अदा करे उसके लिए किया तो वो ने कि भी बेकार उसको कबूल करवाना शर्त है और कबूल करने का शर्त क्या है कि भाई काम करने से पहले देखे कि मैं ये काम कर रहा हूँ किसके लिए कर रहा हूँ अल्लाह के लिए है तो अलहमद रब्बिल आलमीन काम करने के दरमियान में भी देखे है कि मैंने काम किया ये किस लिए कर रहा हूँ मैं तो अलहमद तीन मरदब अपनी नीयत को सही करे नीयत को सही करे हमारा हर काम किसके वास्ते हो अल्लाह व ताला के वास्ते हो किसी को दिखलाना नहीं हो किसी को दिखलाना नहीं हो कि कोई हमारी वाह कर देवे कोई हमें जजाकल्ला के देवे कोई हमसे खुश हो जावे नहीं मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गों हमारा सब काम किसके वास्ते हो अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए अल्लाह हमसे खुश हो जावे आज अल्लाह हमसे नाराज़ तो हम नारा है तो दुनिया हमसे नाराज़ हो गई है जानवर भी हमसे नाराज़ हो गए अल्लाह जब नाराज़ होता है ना तो उसकी निशानी यही है कि इंसान हमसे मुँह फेल लेते जानवर हमसे नाराज हो जाते मेहमान बोलते थे सब काजगुली गुली करता है अल्लाह रुझ तो अल्लाह दनो ना तो समस्तों কাজ যে করা বলা হলো বলে একটাও কোনো নেকি পাওয়া যাবে না এজন্য এখলাসের সাথে করা আর এখলাস এটা বহুত দামি দৌলত বলছেন এটা অনেক পরে আসে কিন্তু সবার আগে চলে যায় এটা বহুত পরে মেহনত করতে করতে আসে কিন্তু চলে যায় সবার আগে আর এটার খবর একমাত্র আল্লাহ জানি যদি আমরা আল্লাহর জন্য না করি তাহলে এরকম মা বাবার খেদমত করছে উদ্দেশ্য তার জমিন নেওয়া এরকমভাবে জনগণের খেতমত করতেছে জনগণের বাহবা নেওয়া তাহলে এই আমল তাকে নাজাদ দেবে না নাজাদ দিবে একমাত্র আল্লাহর জন্য যেই কাজ করবে সেই কাজ আর এটার জন্য এরকম অবশ্যই প্রত্যেক কাজের মধ্যে তিনবার নিয়াদকে যাচাই করা প্রথমে মাঝে এবং শেষে যদি আল্লাহর জন্য হয় তাহলে এরকম আলহামদুলিল্লাহ রবিল আলমিন বলা এই জন্য সকল কাজ করবে একমাত্র কার জন্য আল্লাহর জন্য আর ভাইয় বুজুগ আমার কমাই কি তরতিব বন যাবে হ্যাঁ আজ কমাতে কমাতি দিল ধোকা পেদা হয়ে আমি কমাতা তো কি মেরে লিয়ে কমাতা মানে খাঁকে কমাতা और खाता हूँ इसलिए कि कमाने के लिए ताकत आ जावे, कमाने के लिए ताकत आ जावे आज हमको ये धोखा बहुत बड़ा लगा हुआ है ये कोई सिफ़त नहीं है कि पांचों चीज़ें हमारे अंदर आ जावे साल का दो कुरान पूरा हो जावे तस्बियात हो जावे हमारी सही इसके लिए जमात में नहीं जाना इसके लिए जमात में नहीं जाना जमात में किसके लिए जाना है कि जान अल्लाह का दिया हुआ है माल अल्लाह का दिया हुआ है मैं अल्लाह के जन्नत के वज में खरीददार हूँ अल्लाह मेरा खरीददार है अल्लाह ने हमको ख़रीदा है इसके लिए अल्लाह के रास्ते में जाना है हमको अल्लाह के रास्ते में जाना है कि जान माल वक्त की तरतीब सही बन जावे देखो साहबा एक राम रज़ी अल्लाह तजमैन के किस्से हैं कि साहबा ने ज़्यादा से ज़्यादा जान माल वक्त अल्लाह के दिन को बुलंद करने में लगाया आज हमारा जानमाल किसके ऊपर लग रहा है दुनिया के ऊपर लग रहा है कि दुनिया कमाने के ऊपर लग रहा है मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गों शादी ब्याह में लग रहा है विवाह शादी में लग रहा है हमारा जान माल वक्त हमारे जान माल वक्त की तरतीब सही बन जावे और हम अल्लाह के रास्ते में जाने वाले बने तो मेहमान बोलते थे दोस्तों जेर पर हमें कमाई हमारे जानमाल समय एगुली सही रास्ते व्यवहार कराईज ना कमानो कमाई करते खा जो और खा मजे सत्य आई भी आबाद कमाई करब খাইতেছি কামাইয়ের জন্য কামাই করছি খাওয়ার জন্য এটা আমাদের মাকসাদ না সাহাবাইকেরামের জিন্দগির মাকসাদ ছিল যে জানমাল দিয়েছেন আল্লাহ এটা ব্যয় করবো আল্লাহ রাস্তায় কারণ আল্লাহ কিনে নিয়েছেন ইন্না আল্লাহ হাস্তার মোমিনাম রহমান ফুসাহুম বেআ জান্না জান্নাতের বিনিময়ে আমাদের জানমাল পাক কিনে নিছেন আর এই জন্যই সাহাবাই কেরাম কামাই করতেন আর এই জন্য আল্লাহ রাস্তায় ব্যয় করতেন তো জামাতে এই জন্য না যাওয়া যে আমি শুধু কিছু তাজবিহাত শিখবো আর দোয়া সুরা শিখবো ইবাদত করব কালিমা শিখবো এই জন্যই শুধু জামাতে না যাওয়া বলকে আমার জানমাল সময় যে আল্লাহ পাক দিয়েছেন আমানত এইটাকে আমি সহি রাস্তায় ব্যয় করবো এইটা শিকার এই জন্য বলি ভাই ইনশাল্লাহ এটার জন্য আমরা বলি ভাই বলি ইনশাল্লাহ দেখো ভাই